माय चैनल जस्ट टेक आर्ट। आज हम चेंज करेंगे बेनेली 600 के रियर ब्रेक पैड्स। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं बेनेली का रियर डिस्क है ये, इसमें बहुत सारा लाइनिंग है। अब बारीकी से देखोगे तो आपको लाइनिंग्स दिखेंगे इसमें। ये लाइनिंग्स हम पेपर से क्लीन करेंगे और रियर ब्रेक पैड चेंज करेंगे यहाँ से। ये देख सकते हो पुराने ब्रेक पैड की क्या हालत है मेरे। ये नए वाले ब्रेक पैड है और ये पुराने। अब देख सकते हो थिकनेस इसका मेटल ही बच गया था, अभी खाली घस रहा था, इसकी वजह से लाइनिंग आया हुआ है। आप देख रहे हो ना, लाइनिंग इसके ऊपर जो दिख रहा है आपको लाइनिंग, ये इसका डैमेज कर रहा है मेरे ये डिस्क को, इसकी वजह से हुआ ये। हम ब्रेक पैड चेंज करें, पूरी तरह घस चुके हैं। अभी आपको इसमें खोलने के लिए बस एक यही रहता है, पूरा ऐसा अंदर तक गया रहता है, ब्रेक पैड नीचे से आता है। इसको थोड़ा ग्रीस करेंगे हम लोग, थोड़ा लुब्रिकेट करेंगे और एक क्लिप यहाँ से लॉक होता है इसमें। स्प्रिंग आपका ऐसे ही रहेगा। बस आपको एक काम करना पड़ेगा, इसमें जो पिस्टन्स है अभी आप ऐसा देखोगे तो ये बाहर निकले रहता है। अभी नए ब्रेक पैड डालने जाओगे आप तो बैठेंगे नहीं, तो इसको आपको है ना अंदर दबाना है। तो इसके लिए आपको ये जो ब्रेक ऑयल का सिलेंडर है, ये देख सकते हैं वहाँ से सिलेंडर पीछे वाला, इसका ढक्कन खुला रखना पड़ेगा। तो इसमें से थोड़ा सा गिरने के चांसेस है, इसको ऐसे रख लेते हैं, इसको भी उठा के आप ऐसे रख देते हैं। तो ऐसा रहने दो उसको। अभी इसको मैं जैसे दबाता हूँ वैसे ऑयल थोड़ा ऊपर आएगा। गाइस ब्रेक पैड लगा दिया है, कैलिपर टाइट कर दिया हमने, ये प्रॉपरली फिट हो चुका है। इधर सर्कलिप भी लगा दिया जो टाइट होता है वो, आप देख सकते हो सर्कलिप है, ये लगा दिया। ब्रेक पैड ने फिट हो चुका है। अभी जो लाइनिंग पकड़ा ना, इसको हम पॉलिश पेपर मार रहे हैं अभी फिलहाल। जो रफ पॉलिश पेपर आता है 6 नंबर का भी मार सकते हैं इससे। और इसमें मैंने वो ये रस्ट ऑफ है, इसको भी थोड़ा सा अप्लाई कर देंगे तो क्लीन हो जाएगा। कपड़े से साफ़ कर देना इसको, देख सकते हो आप अच्छे से। पहले से तो बहुत फ़र्क पड़ा है, थोड़ा हल्का घसेंगे और अच्छे से लाइनिंग चले जाए। इस तरह से चारों वजह से करना है अपने को, मतलब पूरा घुमा के करना है इसको। अंदर के साइड में तो है नहीं कुछ ज़्यादा, फिर भी अंदर के साइड से पेपर मारेंगे। ब्रेकिंग के टाइम पे नॉइज़ कर रहा था वो पहले। गाइस अभी जाते हैं ट्रायल पे, ट्रायल मार के आते हैं। कुछ कम ज़्यादा है तो अपने को मालूम पड़ेगा इसमें।